नमस्कार। आज की क्लास का टॉपिक है कंप्यूटर फंडामेंटल्स। इन दिस टॉपिक वी विल डिस्कस कंप्यूटर हिस्ट्री एंड जनरेशंस। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक रिगार्डिंग एनी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम्स। वी विल प्रोवाइड PDF ऑल्सो। द लिंक ऑफ PDF विल अवेलेबल इन योर द वीडियो डिस्क्रिप्शन। To start with computer, the first question is what is computer? Now these days we are using computer everywhere, and not only small organizations, not only a big organization, even a small shopkeeper that resides in a small gali mohalla, he is also using computer. Everyone using his smartphones. That's why we try to understand what is the basic definition of computer. As definition given, computer is a programmable electronic device that accepts raw input as input, raw data as input, and process it with a set of instruction, a program to produce the result as output. It means in a computer we are giving the input by using some input devices. After giving input, computer perform some operations on it and produce the output by using some output device. Explain by diagram. In this diagram you can see we are giving input from these input devices, and after processing by CPU it is giving the output. Now question is what we can do with computer. Can perform mathematical and logical operation. Mathematical operation like addition, subtraction, multiplication. Logical operations like AND or NOT, we will discuss in later what are the logical operations done by computer. Next, can process numerical as well as non-numerical calculations. We can perform numerical as well as non-numerical operations also. Now there is important concept, what are the uses of computer? Computers are using each and every organizations, schools, hospitals, temples, reservation, airspace, results. You can see all your results also online. Everywhere we can say computer is using. Next topic, history of computer. When we are study about computer, history of computer is very important. And this was the first machine invented regarding computer. Anyone know what is this? This is Abacus machine. The history of computer began with the birth of the Abacus, which is believed to be first computer. It is said the Chinese invented Abacus around 4000 years ago. Abacus he first computer माना जाता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार आता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। विच इज फॉलोइंग फर्स्ट कंप्यूटर? Abacus was first computer. It was a wooden rack which has metal rods with beads mounted on them. The beads were moved by Abacus operator according to some rules to perform mathematical calculations. आप देख सकते हैं कि स्क्वायर बॉक्स बना हुआ है और इस बॉक्स के अंदर कुछ बीड्स हैं। बाई यूजिंग दिस बीड्स वी कैन परफॉर्म अर्थमेटिकल ऑपरेशन। रिमेंबर दिस, बाई यूजिंग Abacus वी कैन परफॉर्म अर्थमेटिकल कैलकुलेशन ओनली। सेकेंड वन इज दिस मशीन वॉज सेकेंड स्टेप बाय हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर। मशीन इज नेपियर बॉन्स। इट वॉज मैनुअली ऑपरेटेड कैलकुलेटिंग मशीन। वॉज इन्वेंटेड बाई जॉन नेपियर। जॉन नेपियर ने 1550 से 1617 के बीच में इसे बनाया था। इट वॉज ऑल्सो द फर्स्ट मशीन टू यूज द डेसीमल पॉइंट। रिमेंबर दिस, कौन सी मशीन डेसीमल पॉइंट कैलकुलेट करने के लिए बनी थी? याद रखिएगा, नेपियर बॉन्स। थर्ड मशीन इज एनी आइडिया? ओके, पास्कलाइन मशीन। पास्कलाइन इज ऑल्सो नोन एज अर्थमेटिकल मशीन और एडिंग मशीन। इट वॉज इन्वेंटेड बाय बिटवीन
1642 एंड 1644 बाई ए फ्रेंच मैथमेटिकल फिलोसोफर बाईस पास्कल। पास्कल ने मशीन बनाई इसलिए हम इसको पास्कलाइन मशीन बोलते हैं। इट इज बिलीव्ड दैट इट वॉज फर्स्ट मैकेनिकल एंड ऑटोमेटिक कैलकुलेटर। रिमेंबर दिस, याद रखिएगा, फर्स्ट मैकेनिकल ऑटोमेटिक कैलकुलेटर मशीन कौन सी थी? दैट इज पास्कलाइन मशीन। इट कुड ओनली परफॉर्म एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। रिमेंबर दिस ऑल्सो, एडिशन जोड़ और सब्ट्रैक्शन माइनस का ऑपरेशन परफॉर्म हो सकता है, मल्टीप्लाई गुना और डिवीजन सब भाग की कैलकुलेशंस पास्कलाइन मशीन नहीं कर सकते। नेक्स्ट वन इज दिस वाज स्टिप्ड रोकर और लेब्ज व्हील। इट वाज डेवलप्ड बाय ए जर्मन मैथमेटिकल फिलोसोफर गॉटफ्राइड विलियम्स लेबनीज इन 1673। इट वाज ए डिजिटल मैकेनिकल कैलकुलेटर। रिमेंबर दिस, डिजिटल मैकेनिकल कैलकुलेटर कौन सा था? लेबनीज व्हील। नेक्स्ट वॉच डिफरेंस इंजन। इन अर्ली 1820 इट वॉज डिजाइन बाय द चार्ल्स बेबेज हु इज नोन एज फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर। दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो आस्क बाय मेनी टाइम्स इन एग्जाम्स। हु इज द फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर? चार्ल्स बेबेज। इट वॉज ए मैकेनिकल कंप्यूटर। रिमेंबर दिस ऑल्सो, मैकेनिकल कंप्यूटर वॉज डेवलप्ड बाय फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर चार्ल्स बेबेज। विच कुड परफॉर्म सिंपल कैलकुलेशन। इट वॉज ए स्टीम ड्रिवन कैलकुलेटिंग मशीन डिजाइन टू सोल्व टेबल्स ऑफ नंबर्स लाइक एल्गोरिथम टेबल्स। दिस मशीन वॉज एबल टू सोल्व द टेबल्स ऑफ नंबर्स लाइक लॉगरिथम टेबल्स। नेक्स्ट मशीन, नेक्स्ट इन्वेंटेड बाई एनालिटिकल इंजन। दिस कैलकुलेटिंग मशीन वॉज ऑल्सो डेवलप्ड बाई चार्ल्स बेबेज इन 1830। इट वॉज ए मैकेनिकल कंप्यूटर दैट यूज पंच कार्ड्स एज इनपुट। रिमेंबर दिस, पंच कार्ड्स एज इनपुट। इट वॉज केपेबल ऑफ सॉल्विंग एनी मैथमेटिकल प्रॉब्लम एंड सॉर्टिंग स्टोरिंग इंफॉर्मेशन एज ए परमानेंट मेमोरी। एनालिटिकल इंजन वॉज ऑल्सो डेवलप्ड बाई चार्ल्स बेबेज इन 1830। ध्यान रखिएगा, इसमें पंच कार्ड्स के थ्रू इनपुट में आता था और इन कैलकुलेशन होने के बाद डेटा मेमोरी के अंदर स्टोर भी हो सकता था। कौन सी डिवाइस थी? एनालिटिकल इंजन। ओके, नेक्स्ट मशीन, नेक्स्ट वॉच टेबुलेटिंग मशीन। इट वॉज इन्वेंटेड इन 1890 बाई हरमन हॉलरेथ एन अमेरिकन स्टेटिशियन। इट वॉज ए मैकेनिकल टेबुलेटर बेस्ड ऑन पंच कार्ड्स। इट कुड टेबुलेट स्टेटिक्स एंड रिकॉर्ड और सॉर्ट डेटा और इंफॉर्मेशन। दिस वॉज अ मैकेनिकल कंप्यूटर। नेक्स्ट, डिफरेंस एनालाइजर। इट वॉज अ फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर इंट्रोड्यूस इन यूनाइटेड स्टेट इन 1930। इट वॉज एन एनालॉग डिवाइस इन्वेंटेड बाय वेनर बोस। दिस मशीन वॉज ए वैक्यूम ट्यूब्स टू स्विच इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स टू परफॉर्म कैलकुलेशन। ध्यान रखिएगा, टेबुलेटिंग मशीन के अंदर पंच कार्ड्स यूज होते थे और डिफरेंशियल एनालाइजर में भी दे आर यूजिंग वैक्यूम ट्यूब्स टू स्विच इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स टू परफॉर्म कैलकुलेशन। इट कुड बी 25 कैलकुलेशन इन ए फ्यू मिनट्स। इट मीन्स डे बाई डे, मशीन बाई मशीन दे आर डूइंग वेल कैलकुलेशंस ऑल्सो। नेक्स्ट मशीन वॉच मार्क वन। द नेक्स्ट मेजर चेंजेस इन हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर बिगेन 1937 व्हेन Howard Aiken planned to develop a machine that could perform calculation involving large numbers. In 1944, Mark I computer was built as a partnership between IBM and Harvard. Remember that Mark I computer was developed by IBM and Harvard in 1944. It was the first programmable digital computer. This question also asked by exams again and again. Which one was the first programmable digital computer? Mark I. नेक्स्ट क्वेश्चन है जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। दीज जनरेशन आर डिवाइडेड ऑन द बेसिस ऑफ यूज देयर इन्वेंशन। जनरेशन ऑफ कंप्यूटर आर डिवाइडेड इनटू फाइव सेक्शंस। डिस्कस वन बाय वन, फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ जनरेशन। रिमेंबर दीज, आई एम इंक्लूडिंग सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ दीज जनरेशन। दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रिगार्डिंग एनी एग्जाम्स। सो स्टार्ट, फर्स्ट जनरेशन वॉज 1946 टू 1959।
वैक्यूम ट्यूब्स वर यूज्ड इन दिस जनरेशन कंप्यूटर्स वर यूजिंग वैक्यूम ट्यूब्स. थर्ड मेनली डिपेंड्स ऑन बैच ऑपरेटिंग सिस्टम एंड पंच कार्ड. स्टिल पंच कार्ड्स वर यूजिंग एंड विच टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम यू आर यूजिंग बैच ऑपरेटिंग सिस्टम. रिमेंबर दिस थ्री पॉइंट्स आर इम्पोर्टेंट. मैग्नेटिक टैप्स एंड पेपर टैप्स वर यूज एज आउटपुट एंड इनपुट डिवाइसेस. इट मीन्स मैग्नेटिक टैप जिसको हम बोलते थे रील एंड पेपर टेप वर यूज एज आउटपुट एज इनपुट डिवाइसेस. एग्जाम्पल्स एनिक फुल फॉर्म इज ऑल्सो रिमेंबर इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीजर एंड इंटीग्रेटर एंड कंप्यूटर. एडवेक इलेक्ट्रॉनिक डिस्क्रीट वेरिएबल ऑटोमेटिक कंप्यूटर. यूनिवेक यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर. IBM 701 IBM 650 दीज फाइव आर द एग्जाम ऑफ फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर. रिमेंबर दीज नेम्स ऑल्सो एंड फुल फॉर्म ऑल्सो. सेकेंड जनरेशन कंप्यूटर. सेकेंड जनरेशन कंप्यूटर वॉज 1959 to 1965. कंप्यूटर्स यूज ट्रांजिस्टर. इन फर्स्ट वैक्यूम ट्यूब्स वर यूज बट हियर वैक्यूम ट्यूब्स वर रिप्लेस्ड बाई ट्रांजिस्टर विच वर चीप कॉम्पैक्ट एंड कंज्यूमिंग लेस पावर. बिकॉज दे आर कंज्यूमिंग लेस पावर इट मेड ट्रांजिस्टर कंप्यूटर फास्टर देन फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर. जैसे ऑब्वियसली सेकेंड जनरेशन के जो कंप्यूटर थे फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर के तुलना में फास्ट थे, लेस मेमोरी थी, फास्ट कैलकुलेशन थे, सस्ते थे. मैग्नेटिक कोर्स वर यूज एज ए प्राइमरी मेमोरी एंड मैग्नेटिक डिस्क एंड टैप्स वर यूज एज ए सेकेंडरी स्टोरेज. प्राइमरी मेमोरी के लिए में जैसे हम अभी रैम यूज करते हैं वैसे सेकेंड जनरेशन में मैग्नेटिक कोर्स यूज होते थे और सेकेंडरी मेमोरी के लिए जो परमानेंट मेमोरी के लिए मैग्नेटिक डिस्क एंड टैप्स वर यूज देर. असेंबली लैंग्वेज वॉज डेवलप्ड इन सेकेंड जनरेशन. कोबोल एंड फोर्टन वॉज मोस्ट इंपॉर्टेंट लैंग्वेज इन सेकेंड जनरेशन. बैच प्रोसेसिंग एंड मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस वर यूज. ध्यान रखिएगा बैच प्रोसेसिंग फर्स्ट जनरेशन में था बट सेकेंड जनरेशन में मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस वर ऑपरेटिंग सिस्टम वर यूज. मोस्ट एग्जाम्पल पॉपुलर एग्जाम्पल्स आर IBM 1620 IBM 7094 CDC 1604 CDC 3600 Univac 1108 Univac 1100 and extended version of first generation computer. Third generation of computer. Third generation computer used ICs instead of vacuum tubes and transistors. A single IC can pack huge numbers of transistor. Used remote processing. Remote processing मतलब जहाँ आप है नहीं और वहाँ पर अपन यूज कर सकते हैं. टाइम शेयरिंग मल्टी प्रोग्रामिंग एज ऑपरेटिंग सिस्टम. ध्यान रखिएगा फर्स्ट में बेस था सेकेंड में बेस था बट मल्टी प्रोग्रामिंग थी. थर्ड में रिमोट प्रोसेसिंग टाइम शेयरिंग मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस वॉज यूज. इंस्टीट्यूट ऑफ वैक्यूम ट्यूब्स और ट्रांजिस्टर वी आर यूजिंग ICs इन थर्ड जनरेशन. हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इज ऑल्सो डेवलप लाइक फोर्टन सेकेंड टू फोर्थ कोबोल पास्कल PL1 एल्गोल 68 ऑल्सो. एग्जाम्पल्स वर IBM 360 सीरीज Honeywell 6000 सीरीज PDP पर्सनल डेटा प्रोसेसर. इट इज ऑल्सो के आस्क इन एग्जाम PDP की फुल फॉर्म पर्सनल डेटा प्रोसेसर IBM 370168 TDC 316 लाइक दिस. फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर वॉज 1976 टू 1980 दिस इज द ईयर. कंप्यूटर्स वर यूज लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड VLSI इज यूज इंस्टीट्यूट ऑफ ICs इन फोर्थ जनरेशन. यूज रियल टाइम टाइम शेयरिंग इन डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम. याद रखिएगा कि रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम फोर्थ जनरेशन में यूज किया गया था. प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जो हाई लेवल लैंग्वेजेस थे लाइक C++ DBS वर ऑल्सो यूज. एग्जाम्पल्स आर DEC 10 STAR 1000 PDP 11 CRE द फर्स्ट सुपर कंप्यूटर. रिमेंबर द दिस टॉपिक ऑल्सो CRAY CRE फर्स्ट सुपर कंप्यूटर वॉज ऑल्सो डेवलप्ड इन फोर्थ जनरेशन. CRE XMP सुपर कंप्यूटर ऑल्सो डेवलप्ड इन जनरेशन फोर्थ. लास्ट जनरेशन जो अभी चल रही है 1980s टिल लेट नाउ VLSI टेक्नोलॉजी वॉज रिप्लेस्ड विथ ULSI अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन. देन यूज पैरेलल प्रोसेसिंग हार्डवेयर एंड AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर. नाउ दिस डेज वी आर यूजिंग मोर देन वन प्रोसेस आर एग्जीक्यूटिंग पैरेलली एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑल्सो गोइंग ऑन. डेस्कटॉप लैपटॉप नोटबुक अल्ट्राबुक एंड क्रोमबुक्स ऑल दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ फिफ्थ जनरेशन. रिमेंबर दिस बोथ आर द इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हिस्ट्री एंड जनरेशंस.
I included all the important terms, important topics, important hints. Remember this. Thank you.